हे दोस्तों नमस्कार। हमारे अपनी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको 20 इम्पोर्टेंट जीके के क्वेश्चन लेकर आया हूं जो कि एनटीपीसी और साथ ही साथ जो एसएससी सीजीएल का जो एग्ज़ाम चल रहा है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो आइए दोस्तों बात करते हैं निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश से संबंधित नहीं है। तो दोस्तों देखो, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान संबंधित है, माधव राष्ट्रीय उद्यान संबंधित है, बांधवगढ़ संबंधित है। तो दोस्तों जिम कार्बेट जो उद्यान है ये मध्य प्रदेश में नहीं है। ठीक है, तो पहले का क्या ऑप्शन है दोस्तों? जिम कार्बेट उद्यान। नेक्स्ट है मध्य प्रदेश में लेदर कॉम्प्लेक्स कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो दोस्तों देवास में स्थापित किया गया है। और दोस्तों छिंदवाड़ा है, यहाँ से जो एमपी के जो सीएम है अभी श्री कमलनाथ जी यहीं से सांसद बनते, तो यहीं से उन्होंने विधानसभा चुनाव जीता है। नेक्स्ट है भारत में पहला अंग्रेजी समाचार पत्र कौन सा था? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो दोस्तों बंगाल गजट था। कौन सा था? बंगाल गजट। नेक्स्ट है भारत का कौन सा राज्य उत्तर में कर्नाटक, पूर्व में तमिलनाडु, पश्चिम में अरब समुद्र से घिरा हुआ है? तो दोस्तों जो केरल है वो है। और दोस्तों जो गुजरात जो है भारत का सबसे ज़्यादा तटीय रेखा वाला राज्य है। नेक्स्ट है 1947 में भारत स्वतंत्र होने से पहले कौन सा शहर उसकी उड़ीसा की राजधानी थी? तो दोस्तों जब 1947 में भारत स्वतंत्र होने से पहले उड़ीसा की राजधानी कटक थी। अभी उड़ीसा की राजधानी क्या है? भुवनेश्वर। नेक्स्ट है संविधान के अनुच्छेद 80 में निर्धारित अनुसार राज्यसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो दोस्तों कितनी हो सकती है? 250। ठीक है। नेक्स्ट है मध्य प्रदेश के जिले में तानसेन समारोह आयोजित किया जाए। जो तानसेन समारोह कहाँ पे होता है दोस्तों? ग्वालियर में होता है। और एमपी की जो राजधानी है भोपाल है। और जो ठीक है, और रीवा में दोस्तों जो सफ़ेद सफारी है शेरवाली। नेक्स्ट है महानदी का उद्गम का प्रमुख भाग किस राज्य में है? तो किस ज़्यादातर महानदी का जो है दोस्तों छत्तीसगढ़ राज्य में है। और छत्तीसगढ़ की राजधानी नया रायपुर या फिर अटल नगर है। और जो महानदी जल विवाद उड़ीसा और छत्तीसगढ़ के बीच में है। नेक्स्ट है क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है दोस्तों? छिंदवाड़ा है। कौन सा जिला है? छिंदवाड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पेशावर से कोलकाता तक की प्रसिद्ध जीटी रोड जो ग्रैंड ट्रक रोड का निर्माण किसने करवाया? तो दोस्तों शेरशाह सूरी ने करवाया था। मैं आपको बता दूं शेरशाह सूरी ने जो मुगल बादशाह हुमायूं था उसको हराकर ये शेरशाह सूरी उस पर राजगद्दी पर बैठे थे। नेक्स्ट है हेपेटाइटिस बी के अभियान में भारत सरकार का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो दोस्तों ये थोड़ा पुराना क्वेश्चन है, तो अमिताभ बच्चन जी थे उस टाइम पर। नेक्स्ट है भारत सरकार द्वारा प्रारंभ किया गया आधार आधारित मोबाइल भुगतान एप्लीकेशन का नाम क्या है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, भीम है, जिसका फुल फॉर्म है दोस्तों भारत इंटरफेस फॉर मनी। नेक्स्ट है लोकसभा का अध्यक्ष कौन है? तो दोस्तों ये भी थोड़ा करंट का क्वेश्चन है, तो सुमित्रा महाजन थी उस टाइम पर। लोकसभा के पहले प्रवक्ता कौन थे? तो दोस्तों कौन थे? गणेश वासुदेव मावलंकर जी थे। नेक्स्ट है नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो दोस्तों रविन्द्रनाथ जी टैगोर थे। कौन थे? रविन्द्रनाथ जी टैगोर। नेक्स्ट है माधव अभयारण्य कहाँ पर है? तो दोस्तों शिवपुरी में है। कहाँ पर है माधव अभयारण्य? शिवपुरी में है। नेक्स्ट है भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो दोस्तों कौन है? प्रतिभा पाटिल जी हैं। नेक्स्ट है विधानसभा में जीएसटी कानून पारित करने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन सा था? तो दोस्तों कौन सा राज्य था? असम। इसमें से दोस्तों यदि तमिलनाडु की राजधानी क्या है? चेन्नई, गुजरात की गांधीनगर, मध्य प्रदेश की भोपाल, असम की दिसपुर। ठीक है। नेक्स्ट है इसरो का विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? तो दोस्तों त्रिवेंद्रम या फिर तिरुवनंतपुरम है। और बेंगलोर को भारत की जो है सिलिकॉन सिटी बोलते हैं। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको 19-20 जो करंट अफेयर जो जीके के काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो आपको मैंने बताया, जो कि एसएससी, सीजीएल और एनटीपीसी, रेलवे एनटीपीसी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।